ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଜସନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଭିନ୍ନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ କ'ଣ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ ନା ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍, ମେନଲି ଆମର OTPC 4017 ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆମେ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଆମର OTPC ଆରଥରିକ ନିହାତି 5-7 ମାର୍କ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥିଲା। ତ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଜମା ବି ହାଚଡ଼ା କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏ ଦେଖନ୍ତୁ। ଆଉ ଏଇଭଳି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଏବେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଆମେ ଏଇଭଳି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍, ନର୍ସିଂର MCQ ପାଟର୍ନ ଆଉ ଆମର ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଅପଲୋଡ଼ ହୋଇଅଛି। ତ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଯାଇକି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଭିଜିଟ୍ କରନ୍ତୁ, ନହେଲେ ଆଇ ବଟନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଉଛି, ଯାଇ ସେଠି ମଧ୍ୟ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓର 7 ନମ୍ବରରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଛି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍। ତ ତାର ଆନ୍ସର୍ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଅଛି, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର 100% ରିପ୍ଲାଏ ଦେବି। ଆଉ ଯଦି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗେ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଗ୍ରୁପ୍ରେ ସେୟାର୍ କରନ୍ତୁ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ ପୂର୍ବରୁ ଗୋଟେ କଥା ମୁଁ କହି ରଖୁଛି, କାଲି ଯେଉଁ ମୁଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟି ପଚାରିଥିଲି ତାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ, କାଲି ଯେଉଁ 10 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ଟି ପଚାରିଥିଲି ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦିସ୍, ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପସନ୍ ବି ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମ୍ବୁ ମାସ୍କ। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଆମ୍ବୁ ବ୍ୟାଗ୍ ୱିଥ୍ ମାସ୍କ, ଯେଉଁଟାକି ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ବହୁତ ପିଲା 100% ପିଲା କାଲି ଟୋଟାଲ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି, 100% ସମସ୍ତଙ୍କ କମେଣ୍ଟ ପଡ଼ିଛି ଆଉ ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇଭଳି ଭାବେ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ ଆଉ ଏଇଭଳି ଭାବେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆମ୍ବୁ ବ୍ୟାଗ୍ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ, ଆମ୍ବୁ ବ୍ୟାଗ୍ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ, ଆମ୍ବୁ ବ୍ୟାଗ୍ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଆର୍ଟିଫିସିଆଲ ମାନୁଆଲ ବ୍ରିଦିଂ ୟୁନିଟ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆର୍ଟିଫିସିଆଲ ମାନୁଆଲ ବ୍ରିଦିଂ ୟୁନିଟ୍ ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ଆମର ଆମ୍ବୁ ମାସ୍କ, ତ ତାର ଚିତ୍ର କେଉଁଭଳି ନା ଏଇଭଳି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆମେ ଆଜିର ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ହୁଇଚ୍ ଡ୍ରଗ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ ଚୁଜ୍ ଫର୍ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍। ତ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍ରେ ଆମର କେଉଁ ଡ୍ରଗ୍ ଆମେ ଚୁଜ୍ କରିବା, ତ ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପସନ୍ ଇଏ ଚିତ୍ରରେ ଦେଇଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ଏ ଅପସନ୍ 1 ଅଛି କ'ଣ ନା, ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍ ଭାଇଲ୍, ନା ଷ୍ଟେରାଇଲ୍ ନରାଡ୍ରିନ୍, ନା ଲିଗ୍ନୋକାଇନ୍, ନା ଆଟ୍ରୋପିନ୍। ତ ଆପଣ ଯଦି ଜଣା ଅଛି ଆପଣ ତଳେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍ର ଡ୍ରଗ୍। ତ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍ରେ ଆମେ କେଉଁ ଡ୍ରଗ୍ ୟୁଜ୍ କରୁ ତାର ଆନ୍ସର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେବାର ଅଛି। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ, 1, 2, 3, 4, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ 1 ନମ୍ବର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ନା, ଆମେ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍ରେ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରୁ, ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ନା, ଆମେ ଆନାଫାଇଲାକ୍ସିସ୍ରେ ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍କୁ ୟୁଜୁଆଲି ୟୁଜ୍ କରୁ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ବେଷ୍ଟ ଚଏସ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖନ୍ତୁ 1 ନମ୍ବର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ନା, ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍, ଅପସନ୍ 1 ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଟୁ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦିସ୍। ତ ଏଇ ଇମେଜ୍ଟି ଆମର କ'ଣ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପସନ୍ରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପସନ୍ଟି କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଟ୍ୟୁବ୍ କି, ନା ସକ୍ସନ୍ ଟ୍ୟୁବ୍, ନା ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍, ନା ବ୍ଲଡ୍ କଲଚର୍ ଭାଇଲ୍। ଦେଖନ୍ତୁ ଭଲସେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଏ ବହୁତ ମାନେ କନଫ୍ୟୁଜିଂ ଦେଇଛି, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଭଲସେ ଏଇଟା କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ଆଉ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଯଦି ଜଣା ଅଛି ତ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ତଳେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ନା, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍ କହିଲେ କ'ଣ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍ କ'ଣ ନା, ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍ ଇଜ୍ ଇଣ୍ଟେଣ୍ଡେଡ଼୍ ଟୁ ବି ୟୁଜ୍ ଫର୍ ଆସ୍ପିରେସନ୍ ଅଫ୍ ସିକ୍ରେସନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦି ଓରୋଫାରିଙ୍ଗସ୍ ଇନ୍ ଏ ନ୍ୟୁବର୍ନ ବେବିଜ୍ ଟୁ ଏନ୍ସ୍ୟୋର୍ ଫ୍ରି ରେସ୍ପିରେସନ୍ ଅର୍ ଟୁ ଅପ୍ଟେନ୍ ମ୍ୟୁକସ୍ ସ୍ପେସିମେନ୍ ଫର୍ ମାଇକ୍ରୋ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍। ତ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଆମର ଯେତେବେଳେ ବେବିମାନଙ୍କର କିଛି ଆସ୍ପିରେସନ୍ ଅଛି କି ସିକ୍ରେସନ୍ ଅଛି, ତ ତାକୁ ଓରୋଫାରିଙ୍ଗସ୍ରୁ ଆମର ତାକୁ ୱିଡ୍ର କରିବା ପାଇଁ, ତାକୁ କାଢ଼ିବା ପାଇଁ ଆମେ ତାକୁ ୟୁଜ୍ କରୁ, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ସକ୍ସନ୍ କରୁ। ତ ଆଉ କ'ଣ ହୁଏ ନା, ଆମର ମାଇକ୍ରୋବାୟୋଲୋଜିକାଲ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍, ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଆମର ଇଟି ଟ୍ୟୁବ୍ କଲଚର୍ ସେନ୍ସିଟିଭିଟି ହେଲା, CS ହେଲା, ତ ଏସବୁ ଆମର ପଠା ହୁଏ କ'ଣ ନା, ଇଟି ଟ୍ୟୁବ୍ର କଲଚର୍ ପାଇଁ ଆମର ଆକୁ ମଧ୍ୟ ୟୁଜ୍ କରାଯାଏ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କ'ଣ ରହିଲା ନା, ମ୍ୟୁକସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରାକ୍ଟର୍, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ମାଇକ୍ରୋବାୟୋଲୋଜିକାଲ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ପାଇଁ ବି ୟୁଜ୍ ହୁଏ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଲେ, ଆଉ ଏ ଇମେଜ୍ଟିକୁ ନିଜ ମାଇଣ୍ଡରେ ପୁରା ପୁରେଇକି ରଖନ୍ତୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆମେ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯିବା, 3 ନମ୍ବର। 3 ନମ୍ବର କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦିସ୍ ଇମେଜ୍। ତ ଏଇ ଇମେଜ୍ଟି ଆମର କେଉଁ ଭଳି ଦେଖିବାକୁ ନିଶ୍ଚିତ ତଳେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ କନଫ୍ୟୁଜିଂ ଦେଇଛି ଅପସନ୍। ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ନା, ଏଇଟା ଇଟ୍ ଟ୍ୟୁବ୍, ନା ଏଇଟା ନାଜୋଗାଷ୍ଟ୍ରିକ୍ ଟ୍ୟୁବ୍, ନା ଏଇଟା ଟ୍ରାକିଓଷ୍ଟୋମି ଟ୍ୟୁବ୍, ନା ଏଇଟା ଜେଜୁନମ୍ ଫିଡ଼ିଂ ଟ୍ୟୁବ୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଭଲସେ ଚିତ୍ରଟି ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଯଦି ଜଣା ଅଛି ନିଶ୍ଚୟ ତଳେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆମର କେଉଁ ଇମେଜ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଯଦି ଜଣା ତ ଏଇଟା ଆମର କେଉଁ ଇମେଜ୍, ତ ଅପସନ୍ ଭିତରୁ କେଉଁଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପସନ୍ ସି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଟ୍ରାକିଓଷ୍ଟୋମି ଟ୍ୟୁବ୍। ତ ଟ୍ରାକିଓଷ୍ଟୋମି ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଟ୍ରାକିଓଷ୍ଟୋମି ଯେତେବେଳେ ହୁଏ ପେସେଣ୍ଟମାନଙ୍କର, ତ ଏଇଭଳି ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ ଟ୍ୟୁବ୍ଟି ଲାଗେ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କଫ୍ ଥାଏ, କଫେବୁଲ୍ ବି ଏଇଟା ନନ୍ କଫେବୁଲ୍ ବି ଥାଏ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ଟ୍ରାକିଓଷ୍ଟୋମି ଟ୍ୟୁବ୍ କହୁ।
नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, द पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम, तो ये जो चित्रटी देइछि तो ये पेशेंट को डिजीज दे सफरिंग अच्छी, ठीक अच्छे। तो ऑप्शन देखो, बहुत ये भी क्वेश्चन बहुत आसे, खाली एमती इंस्ट्रूमेंट भी चूज कर आसवे आपको, यही भी प्राक्टिकल नॉलेज भाया इमेज क्वेश्चन भी आसे। तो देखो, तो ऑप्शन देखो, डर्माटाइटिस पेशेंट को होती ना, अल्बिनिज्म होती ना, विटिलिगो होती ना, स्किन रैशेस होती, ठीक अच्छे। तो निश्चिंत भावुची पिला समस्त प्राय जना थ, तो आर राइट आंसर कौन हम ना, ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, दैट इज विटिलिगो, ठीक अच्छे। तो विटिलिगो इज द राइट आंसर। तो विटिलिगो कहले कौन देखे दूसरी आपको, विटिलिगो कहले ए कंडीशन इन व्हिच द पिगमेंट इज लॉस्ट फ्रॉम एरियाज ऑफ द स्किन कॉजिंग व्हाइटिश पैचेस ऑफन विथ नो क्लियर कॉज। तो कौन कहला ना, माने किसी क्लियर कॉज आर न थाए, किंतु कौन करे ना, आमर जो व्हाइटिश पैचेस स्किन रा आमर पिगमेंट को लॉस्ट हुए, जोटा कि पिगमेंटेशन हुए नहीं, हार्म हुए, आउ कौन करे ना, आमर ये व्हाइट पैचेस आम स्किन रे देखा जाए, जहाँ को आम कौन कहू ना, विटिलिगो, ठीक अच्छे। भाजपा आप मैंने बुझीपारे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देखिए, देखो पांच नंबर, आइडेंटिफाई द इमेज। तो यही इमेज टी आमर कौन, ठीक अच्छे। जदि भावुची आपको भी 90% पिला ठीक आंसर देवे, तो आर राइट आंसर कौन हम देखो, क्वेश्चन देखो, एक ऑप्शन देखो, ऑप्शन को देखिए, वेंटिलेटर पंप की ना, डीबीटी पंप ना, अल्ट्रासाउंड मशीन ना, रिलैक्सेशन मशीन, ठीक अच्छे। भल से देखु यहाँ कौ मशीन देखु, ये आमर गोटे अच्छी जोटा कि आम मेजरमेंट करने के कौन चलू, आईटा गोटे गोड़े लगी गोटे कफ। तो आर राइट आंसर कौन हम ना, राइट आंसर हम दैट इज डीबीटी पंप। तो डीबीटी कहले कौन ना, आमर डीप भेन थ्रोम्बोसिस। तो डीप भेन थ्रोम्बोसिस रे आमर एटा कौन पे यूज हुए ना, आमर देखो डीम एक्सप्लेनेशन रे कहि दैछि, डीबीटी पंप्स आर न्यूमाटिक कंप्रेशन पंप डिजाइन टू प्रिभेन्ट पीपुल फ्रम गेटिंग डीप भेन थ्रोम्बोसिस व्हिच कैन बी लाइफ थ्रेटनिंग। डीप डीबीटी कंप्रेशन पंप्स डेलीवर प्रेशर टू इनक्रीज ब्लड फ्लो इन द भेनस सिस्टम अफ द लिम्स सो दैट ब्लड डज नॉट क्लॉट। तो कौन कहला ना, एटा आमर कौन करे ना, गोटे प्रेशर रिलीज करे जोटा कि आमर जो आमर थ्रोम्बोसिस हेची आमर ए माने लेग साइड रे, तो कौन हुए ना, सेटा क्लॉट करिया को दियेनी, सेति पई आमर एटा डीप वेन थ्रोम्बोसिस रे यूज हुए। तो ठीक अछि बाबू जी, आप माने बुझी पारले ए इमेज टू, यदि न बुझा पड़ुछि निश्चित तले कमेंट कर दियंतु, आउ नहले ए इमेज टू स्क्रीनशॉट मारि रखंतु, आपनकर निश्चय हेल्पफुल रहइबो, ठीक अच्छे। तो डिबिट फॉर्म कला, तो आम नेक्स्ट जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन छ नंबर, आइडेंटिफाई द डिजीज कंडीशन। तो यही जो डिजीज कंडीशन टी कौन देखो, कौन है ना, गोटे पिलार स्पाइनल कॉर्ड जोटा कि आम स्पाइनल कॉर्ड रे यही भली भावे गोटे प्रोट्रूड होती। तो देखो आर ऑप्शन देखो, ऑप्शन ए मेनिंजाइटिस ना, हाइड्रोकेफालस ना, मेनिंजियोमा ना, स्पाइना बिफिडा। तो आर राइट आंसर कौन हम बाबूजी, बहुत पिला मानक जना थी, तो आर राइट आंसर कौन हम ना, ऑप्शन डी इज द राइट आंसर, दैट इज स्पाइना बिफिडा। तो स्पाइना बिफिडा कहले कौन ना, आमर बेबी मानकर न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट जोटा कि आम रहा स्पाइनल कॉर्ड रे, जदि किसी पोट्यूड होती कि किसी गोटे बाहर को होलो माने आमर होलो होकर मैंने गोटे फांका होकर बाहर, तो आम कौन कही था ना, स्पाइना बिफिडा। तो एक्सप्लेनेशन देखु, ए बार्थ डिफेक्ट इन व्हिच डेवलपिंग बेबी स्पाइनल कॉर्ड फेल्स टू डेवलप प्रॉपर्ली, इट अकर्स व्हेन ए डेवलपिंग बेबी स्पाइनल कॉर्ड फेल्स टू डेवलप और क्लोज प्रॉपर्ली इन द वूम्ब। तो कौन कहला ना, ये आम बेबी स्पाइनल कॉर्ड रे देखा जाए, जोटा कि कौन करे ना, जितेबाला आम स्पाइनल कॉर्ड मानने फेल्स टू डेवलप प्रॉपर्ली कौन ना, आमर डेवलप ठीक से हो न था, तो आमर एटा ही देखा जाए, ठीक अच्छे। बाबूजी आप मैंने बुझीपे, आटा मेनली आम मदर ओम भितर थे बेले ही आमर एटा ऑलरेडी सृष्टि हो जाए, ठीक अच्छे। तो आपंपाई आसीगला क्वेश्चन टी सात नंबर, देखो आइडेंटिफाई द मशीन, भल से देखु ये मशीन टी कौड़ी, ये मशीन सिमिलर बहुत मशीन अच्छी, तो मशीन टाक भल से देखु आ कमेंट करूँ एटा राइट आंसर कौन हम। तो ऑप्शन मुझे देखिए, ऑप्शन देखो, ऑप्शन कौन देती ना, यहाँ ईसीजी मशीन कि ना, कार्डियक मॉनिटर की ना, डेफिब्रिलेटर की ना, सेंट्रल मॉनिटर। तो यहाँ आमर कौ इमेज, तो जल्दी आपन को कमेंट करिवार अछि जदि आंसर जना अछि, ठीक अछि। भाबूजी बहुत पिला जानिथिबे, तो मु निश्चय कमेंट पढ़वी कि कौ पिला जानिछंती भाबूजी, तो मु निश्चय आपनकर कमेंट पढ़वी, देखिबी आम सब्सक्राइबर भाई भोनी माने केते जण जानिछंती ए मशीन को, ठीक अछि। जल्दी जल्दी आंसर कर दियंतु, आंसर जल्दी जल्दी कमेंट कर दियंतु।
ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो द प्रोसीजर इज तो ये जो प्रोसीजरटा होमें कौन बोली कहू देखु भल से इमेज कौन से करूँ ना आमर गोटे ट्यूब लाइक आमर दौची पार्टी भितर तो आम को प्रोसीजर कहू ऑप्शन देखु ऑप्शन ए इटी ट्यूब इंसर्शन ऑप्शन बी लारिंजियल मास्क इंसर्शन ऑप्शन सी ग्यूडल एयरवे इंसर्शन ऑप्शन डी ट्राकियल एयरवे इंसर्शन तो कौन हो निश्चय भल से आग इमेज टी देखु जड़े आमर पार्टी भितर गोटे ट्यूब एंट्री करुच्ची तो आम जो ट्यूब टी कौ ट्यूब आपको ये जनइबार अच्छे आपड़ी जानते तो निश्चय तले कमेंट कर दिखाँ तो देखो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज ग्यूडल्स एयरवे जहाँ को आम कौन बोली कही था ना ओरोफारेंजियल एयरवे अर्थात ओपीए ठीक अच्छे भाजपा आपण मैंने बुझीपारे तो यहाँ आम कौ प्रोसीजर होमर गोटे ग्यूडल एयरवे इंसर्शन हो तो यहाँ आम कौ प्रोसीजर हो ग्यूडल एयरवे इंसर्शन होर जी ये था ओरोफारेंजियल एयरवे इंसर्शन होमर एटी भी यहीटा भी राइट आंसर होता तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ह्वाट इज दिस यूज फर तो देखो इमेज बेस्ड क्वेश्चन एमती भी पचारिपे खाली इंस्ट्रुमेंट देदेव कहीदेव कि यहाँ को आइडेंटिफाई कर सेमती भी नहीं एमती भी क्वेश्चन बहुत आसे तो यहाँ देखो ह्वाट इज दिस यूज फर तो यही जो आम इमेज टी कौन यूज हुए ये जो रहिला गोटे बॉक्स देजी तो यहाँ आम कौपी यूज हुए तो ऑप्शन देखो ऑप्शन कौन देजी ना मेडिसिन कैरियर कि ना वाटर कैरियर ना फूड कैरियर ना वैक्सीन कैरियर तो यही जो बॉक्स टी देजी तो यहाँ आम कौ कैरियर बा कौ बॉक्स जदि जना निश्चित तेल कमेंट कर दिखाँ आर राइट आंसर कौन हम मुझे रखुची जना ना निश्चय मन रखुदूँ तो आर राइट आंसर कौन हम राइट आंसर इज ऑप्शन डी दैट इज वैक्सीन कैरियर तो आमर एथेर कौन हुए ना वैक्सीन क्यारी कर आम गोटे जगार गोटे जगह को लेकिन जाऊ ठीक अच्छे तो देखू आर एक्सप्लेनेशन कौन देना वैक्सीन कैरियर्स आर इन्सुलेटेड कंटेनर्स दैट When lined with coolant packs, keep vaccines and diluents cold during transportation. They are smaller than cold boxes and are easier to carry when walking. तो कौन कहला ना ये जो बॉक्स रे कौन था ना हमारा आइस लाइन पैक ही था जोटा कि कौन करे ना हमारा वैक्सीन को क्यारी करिवार रे ट्रांसपोर्ट करिवार रे हमको हेल्पफुल ही था तो ठीक अच्छे इमेज टी निश्चिंत मन रखु आ तार कौन यूज निश्चिंत मन रखु आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 9 नंबर सॉरी 10 नंबर क्वेश्चन 10 नंबर क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज तो यही इमेज टी आम कौन आपण को कौन कहवाक अच्छी ठीक अच्छे तो राइट आंसर आर कौन हम ऑप्शन देखु ऑप्शन कौन देती सक्शन मीटर ना स्पाइरोमीटर ना कार्डियोमीटर ना नन अफ दिज तो आ भितर कौटा राइट आंसर भावुँ बहुत पिला क्वेश्चन टी जना थी तो आर राइट आंसर हम ऑप्शन बी दैट इज स्पाइरोमीटर तो स्पाइरोमीटर होजी आमर राइट आंसर ठीक अच्छे भाबूजी आपण मैंने बुझीपारे तो स्पाइरोमीटर आमर कौन हुए ना मेनली आमर एटा ब्रीदिंग पैटर्न जार इम्पैक्ट थाए आमर मेनली आमर गोटे एक्सरसाइज करवाई आमर हेल्पफुल होता है ठीक अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर कौन देती 11 नंबर देती आइडेंटिफाई दिस इमेज तो यही जो इमेज टी देती यहाँ कौ इमेज कि यहाँ कौ डिजीज ठीक अच्छे देखो भल से देखु इमेज टी निश्चिंत भल से देखु जमा भी कन्फ्यूज होना आईटा भी कन्फ्यूज करवाई आपको दे देती कारण यही सिमिलर डिजीज बहुत अच्छे ठीक अच्छे देखो कौन है ना स्पाइनल कॉर्ड टी एमती बंकालिया हो जाए तो आर राइट आंसर कौन हम आग मुझे ऑप्शन देखिदेपर आपको जब जना थ निश्चिंत तले कमेंट कर दिखाँ तो ऑप्शन देखो यहाँ काइफोसिस ना लोडोसिस ना स्कोलियोसिस ना नॉन ऑफ द अबव तो यही चारोटे ऑप्शन भितर आर राइट आंसर कौन हम देखु आर राइट आंसर हम ऑप्शन सी दैट इज स्कोलियोसिस यही जो आमर स्पाइनल कॉर्ड टी बेंड हो बंका हो जा तो आम कौन बोली कही था ना स्कोलियोसिस तो आपण मन में डाउट आसो कि काइफोसिस भी से भली लोडोसिस भी से भली तो मुझे आपको कंपेयर कर देखा दूँ तो से दुटा आमर कौ भली देखा जाए देखूँ एटा कौन एटा आमर हेल्दी स्पाइनल कॉर्ड जोटा कि आम स्ट्रेट अच्छी यहाँ काइफोसिस काइफोसिस कौन ना नेक रीजन
नेक रीजन मेनली आम बटक रीजन टा बाहरी जाए थे आउ नेक रीजन जोटा कि रहा चेस्ट रीजन चेस्टर पछपटी आमर पूरा मान बाहर को बाहरी आसते आम कौन बोली कहू ना काइफोसिस लोडोसिस कौन हुए देखो लोडोसिस कौन हुए मेनली आम यो जगार आमर मेनली बटक एरिया देखो पूरा भितर को पशि जाइए देन ताको आम कौन बोली कहू ना लोडोसिस देन देखु आमर स्कोलियोसिस जोटा कि राइट आंसर हम स्कोलियोसिस कौन देखो स्कोलियोटिस कहले आमर स्पाइनल कॉर्ड टी पूरा ट्रांसवर्सली बेंड हो जाए तो ताको आम कौन बोली कहू ना स्कोलियोसिस देखो स्कोलियोसिस एक्सप्लेनेशन कौन देती ना स्कोलियोसिस इज ए साइड वेज कर्भेचर ऑफ द स्पाइन स्कोलियोसिस इज ए साइड वेज कर्भेचर ऑफ द स्पाइन दैट मोस्ट ऑफन इज डायग्नोस्टेड इन द एडोलेसेंस व्हाइल स्कोलियोसिस कैन अकर इन पीपल विथ कंडीशन सच एज सेरेब्रल पाल्सी एंड मस्कुलर डिस्ट्रोफी द कॉज ऑफ मोस्ट चाइल्डहुड स्कोलियोसिस इज अननोन तो कौन कहला ना स्कोलियोसिस गोटे हमारे कौन ना साइड कर्भेचर जोटा कि आम स्पाइनल कॉर्ड टी साइड हो जाए जोटा कि मोस्ट कॉमन इन एडोलेसेंट पीरियड रे तो कौन पे हुए मेनली अननोन कॉज पे हुए किंतु मेनली कौन हुए ना सेरेब्रल पाल्सी केस रे बहुत देखा जाए आ मसल डिस्ट्रोफी इज द मोस्ट कॉमन इन चाइल्डहुड कॉज ऑफ आमर कौन रहा ना स्कोलियोसिस ठीक अच्छे बाबूजी आपने बुझी पारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा क्वेश्चन नंबर बार देखो क्वेश्चन नंबर बार कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज तो ये इमेज टी आमर कौ भाई ऑप्शन देखो ऑप्शन देती कौन ना पिक्टेल ड्रेनेज ना टी ट्यूब ना हेमोभैक ड्रेन ना पर्नोसेस ड्रेन तो आर पेनरोज ड्रेन ठीक अच्छे आम राइट आंसर कौन हम देखो एटा को ड्रेन आमर मेनली देखी थे बहुत जगह मेनली बहुत केस ड्रेन टी लगे तो आर राइट आंसर कौन हम ना ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज हेमोभैक ड्रेन तो कौन कहला ना आम हेमोभैक ड्रेन हूँ यार इमेज आउ हेमोभैक ड्रेन कहले आम कौन बुझू देखूँ हेमोभैक ड्रेन इज प्लेस्ड अंडर योर स्किन ड्यूरींग सर्जरी दिस ड्रेन रिमुवस एनी ब्लड और अदर फ्लुइड्स दैट माइट बिल्ड अप इन दिस एरिया यू कैन गो होम विथ द ड्रेन स्टिल इन प्लेस तो कौन कहला ना हेमोभैक ड्रेन कहले कौन ना ये आम स्किन भितर इनसर्ट होता है कौन पाई ना सर्जरी बेले कौन पाई ना रिमूव एनी ब्लड और अदर फ्लुइड्स तो आम ब्लड आदर फ्लुइड्स को रिमूव करने आम ये ड्रेन टा यूज होता है मेनली सर्जरी केस रे ठीक अच्छे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तेरह नंबर कौन दे व्हाट इज करेक्ट फॉर फॉलोइंग इमेज तो यही जो आम इमेज टी तो तार करेक्ट आंसर कौन तो देखो ये कौन दे एथिलन एथिलन सुचर तो एथिलन सुचर आमर कौन ऑप्शन देखु इट इज ए नेचुरल सुचर इट्स एन ऑब्जर्वेबल सुचर इट्स एन ऑब्जर्वेबल नेचुरल सुचर इट्स ए नॉन ऑब्जर्वेबल नाइलन सुचर तार राइट आंसर कौन हम देखो कितने क्रिटिकल क्वेश्चन आपने सब देखुए कि जमा भी केवे पढ़ी नथिबे कि ये सुचरटा कौन आपन जमा भी आसवन आंसर तो देखो एमती भी बहुत क्वेश्चन आसे तो खाली इंस्ट्रुमेंटाल क्वेश्चन आसे ना एमती भी बहुत क्वेश्चन आसे तो देखो ये आम कौन ना एथिलनटा कौ मैंने कौन देखु तो आर राइट आंसर हम ऑप्शन डी इज द राइट आंसर दैट इज इट्स ए नॉन ऑब्जर्वेबल नाइलन सुचर बाबूजी आपने निश्चय मन पड़ जाइए यहाँ कौन ना आम यहाँ नॉन ऑब्जर्वेबल ऑब्जर्वेबल हेनी आउ नाइलन सुचर ठीक अच्छे देखु एक्सप्लेनेशन देखु कौन ना एथिलन इज ए सिंथेटिक नॉन ऑब्जर्वेबल नाइलन सुचर मैन्युफैक्चर्ड बाय एथिकन इन कॉर्नेलिया जियोर्जिया ब्लैक इन कलर इट इज ए मोनोफिलामेंट सुचर दैट इज यूज फ्रिक्वेंटली फॉर सॉफ्ट टिश्यू एप्रोक्सीमेशन एंड लिगेशन ठीक अच्छे तो कौन कहला आम एटा मेनली सॉफ्ट टिश्यू एप्रोक्सीमेट एंड लिगेशन यूज हुए जोटा कि नॉन ऑब्जर्वेबल नाइलन सुचर ठीक अच्छे भाजी आपने बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 14 नंबर आइडेंटिफाई दिस प्रोसीजर तो यही जो प्रोसीजर टी एटा कौ प्रोसीजर भलसे देखु आईटा भी मुझे बहुत पिला कन्फ्यूजिंग हे तो ऑप्शन देखो ऑप्शन कौन देखा फिस्चुला ना आईवी कैनुला ना ब्राकियल आर्टरी कैथेटर ना पीआईसीसी तो राइट आंसर कौन हम जदि जना अच्छे निश्चय तले कमेंट कर दिखाँ देखु यहाँ आम इमेज टी कौन देना यही तो यही इमेज टी तार माने कौन बाईटा कौ प्रोसीजर आम हो ठीक अच्छे तो राइट आंसर कौन हम ना दैट इज ऑप्शन डी इज द राइट आंसर दैट इज पीआईसीसी तो पीआईसीसी कहले कौन ना पेरिफेरल इंसर्टेड सेंट्रल कैथेटर ये पीआईसीसी
is a thin flexible tube that is inserted into a vein in the upper arm and guided into a large vein above the right side of the heart called the superior vena cava. It is used to give intravenous fluid, blood transfusion, chemotherapy and other drugs. तो कौन कहला आपण माने जानथिबे हमर सेंट्रल लाइन पड़े फिमोरल रे सबक्लेवियन रे तो सेई भली एटा होची कौन ना पेरिफेरल सेंट्रल लाइन अथवा पेरिफेरल सेंट्रल कैथेटर जोटा कि हमर कौन हुए ना एभव अपर आर्म ये अपर आर्म रे हमर माने पड़े बा लागे कौन करे ना गाइडेड गोटे गाइडेड लार्ज वेन को तो हमर गोटे लार्ज वेन को एटा गोटे लागे तो देखंतु कौन पे लागे ना केमोथेरेपी कि किछि ब्लड ट्रांसफ्यूजन हला कि हमर अदर ड्रग्स हला तो आपण भाबुतिबे कि आईवी लाइन तो आमे भी से ड्रग्स दउ तो आमे एटा के यूज करबा ना एटा लॉन्ग लास्टिंग यूज पे जहार कि बहुत फ्लूइड चलची कि बहुत दिन पे हमर आईवी लाइन लागिबार अछि तो इन्फेक्शन को कंट्रोल करे पे एटा लागे ठीक अछि तो देखंतु पीआईसीसी कौन कहले कौन बुझे देखो इमेस्टी कौन देखिए देखो आम ये जब ब्राकियल भेन रे लगला तो ब्राकियल भेन रु आम कौटी जीव ता ओयरटा आम सुपेरियर भेना काभा को जीव ठीक अच्छे जोटा कि लार्ज भेन रहा तो से आम मोस्ट भी प्रिफर करूँ ठीक अच्छे देखूँ तो यही आम गाइड वाटी रोत लंबा रहा ट्यूब टी जोटा कि आमको हेल्प कर कौन ना आम गोटे लार्ज भेन पाखक जावाई जो भाई आपने देखिथे सेंट्रल लाइन रेनली जमी थाए सही भली भावे एटा भी मध्यम गोटे पेरिफेरल सेंट्रल कैथेटर और सेंट्रल लाइन ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आइडेंटिफाई दिस इमेज तो यही इमेज टी आम कौन ठीक अच्छे देखते ऑप्शन एटा भी मध्यम बहुत कन्फ्यूजिंग सक्शन ट्यूब की ना एनजी ट्यूब की ना कैथेटर ट्यूब ना जेजुनम फिडिंग जदि जापार ना वीडियो को स्किप कर देखु आदि वीडियो भल लगुच निश्चिंत लाइक करूँ कमेंट करूँ आपंग सहित सेयार करूँ ठीक अच्छे तो देखो ये ट्यूब टी आम कौन देखंतु भल से इमेज टी तो यहाँ कौन देटा कौ ट्यूब देखंतु ऑप्शन भितर राइट आंसर कौन हम राइट आंसर इज द एनजी ट्यूब कहले कौन ना नाजोगैस्ट्रिक ट्यूब तो अथवा आमर जोटा कि रहा फीडिंग ट्यूब और राइल्स ट्यूब आम बहुत ना कहीपर ठीक अच्छे बाबूजी आपने बुझीपारे आम को राइल्स ट्यूब भी कहींपर नाजोगैस्ट्रिक ट्यूब भी कहींपर आंड कौन कही पाइप ना एनजी ट्यूब ठीक अच्छे देखू आर राइट आंसर कौन है ना ऑप्शन बी इज द राइट आंसर जोटा कि आमर फिडिंग देवर हेल्प करे तो तार मुझे एक्सप्लेनेशन देखे दूसरी नाजोगैस्ट्रिक ट्यूब एनजी ट्यूब इज ए स्पेशल ट्यूब दैट क्यारिज फूड एंड मेडिकेशन टू द स्टोमाक थ्रू द नोज इट कैन बी यूज फॉर ऑल फीडिंग और फॉर गिविंग ए पर्सन एक्स्ट्रा कैलोरीज यू विल लर्न टू टेक गुड केयर ऑफ द ट्यूबिंग एंड द स्किन अराउंड द नोस्ट्रिल सो दैट द स्किन डज नॉट गेट इरिटेटेड तो कौन कहला यहाँ मेनली कौन हुए आपण मैंने तो यहाँ बहुत जगह देखी थे कौन हुए मेनली आम नाक जाकर स्टोमाक भितर जाए जो जदि गोटे पेसेंट अनेबल टू ईट कि मेडिकेसन से खाईपार नहीं किसी भी मैंने फूड पार्टिकल किसी भी खाईपार नहीं तो ताकू कौन हुए ना आमर ये एनजी ट्यूब दि जाए जो थी कि आम मेडिसीन दे पारा आ जा रहा तार फूड भी किसी दे पारा ठीक अच्छे तो भाबुजी आपण माने बुझी परले तो एनजी ट्यूब रो भी साइज बहुत थाए तो देखि दियंतु साइज भी बहुत टाइम बाय पचारे तो देखि दियंतु आमर 6 गज पई कोण 12 पई कोण 8 पई कोण 10 पई कोण 16 पई कोण 14 पई कोण 20 पई कोण 8 18 पई कोण तो ये जो इमेज टी देची आमर सबु गज देखंतु केते गज आउ को कलर एटा भी मध्ये आपण नोट करी रखंतु नल खाता कलम रे निजे लिखि रखंतु नल स्क्रीनशॉट मारि रखंतु जहाँ भी करंतु किंतु मन रखंतु आउ जेमति एग्जाम रे आसीले जमा भी आपण माने कन्फ्यूजिंग हेबे नाही ठीक अच्छे तो नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट कौन दे 16 नंबर जोटा कि आम लास्ट क्वेश्चन रहा आइडेंटिफाई द इमेज तो यही जो इमेज टी देखिए यहाँ कौ इमेज ऑप्शन देखिए ऑप्शन देखु नेबुलाइजर ना वेपराइजर ना स्टीम फिल्टर ना एचएमई फिल्टर राइट आंसर कौन हम जदि तले जना अच्छी निश्चिंत तले कमेंट कर दिंतु देखु आर राइट आंसर हम यहाँ आम कौन राइट आंसर इज ऑप्शन डी दैट इज एचएमई फिल्टर तो एचएमई फिल्टर माने कौन एचएमई फिल्टर कहले हीट एंड
मॉइस्चर एक्सचेंजर। ठीक अच्छे देखो एक्सप्लेनेशन रे द यूज ऑफ हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर फिल्टर्स आर ब्रीदिंग सिस्टम फिल्टर्स और द आईसीयू एज वेल एज अदर सेटिंग हेल्प टू आड्रेस कंसर्न्स कॉमनली एसोसिएटेड विथ मेकानिकल वेंटिलेशन प्रॉपर ह्यूमिडिफिकेशन इन एस्पायर्ड एंड क्रॉस इन्फेक्शन। तो कौन कहला ना आम एच एम ई फिल्टर कौन पर यूज हुए ना मेनली क्रॉस इन्फेक्शन को कमेपी आउ ह्यूमिडिफिकेशन अफ इन्स्पायर्ड एयर जो इन्स्पायर्ड आम नौ इन्स्पायर्ड करुचु एक्सपायर्ड करुचु तो आम ह्यूमिडिफायर करवाई जो ड्राए एयर को आम ह्यूमिडिफायर यूज करूँ। देखो आमर यहाँ मेनली वेन्टिलेटर भी यूज हुए मेनली आमर एटी सर्किट्रे भी यूज हुए आउ बेन सर्किट्रे यूज हुए जिते आम गोटे पेसेंट को प्रोभाइड करूँ कौन ना वेन्टिलेसन। तो ठीक अच्छे भाजपा आपने बुझीपारे तो मेनली कौन हुए ना क्रॉस इन्फेक्शन भी यूज पाई यहाँ बहुत कमाए कारण क्रॉस इन्फेक्शन पेसेंटर जो आम इन्फेक्शन रहा किसी तो सी एक्सपायर्ड कला बेले जदि आमर मानने किसी भी जो ट्यूबिंग कि गोटे वेन्टिलेटर से भी इनफेक्टेड होबार चान्स थाए कारण से वेन्टिलेटर अलग पेसेंट भी लगे तो से एच एम फिल्टर लगे जोटा कि क्रॉस इन्फेक्शन आउ ह्यूमिडिफायर कराई एयर को। ठीक अच्छे भाजपा आपण मैंने बुझीपारे तो ठीक अच्छे यहाँ थी आज आम लास्ट क्वेश्चन तो यही भिडियो देखा चैनल को सब्सक्राइब करूँ आ बेल आइकन को ऑल रखु तो यही इमेज बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन एमसीक्यू पैटर्न नर्सिंग जो सब रही आम अपलोड करूँ ओ ट्रिपल एस जदि आपने पूर्व भिडियो सब देखी ना जाए देखु आ ना आम आई बटन में लिंक देदेज से आने देखिपारे तो जब भिडियो भल लगी आपको निश्चित लाइक करूँ कमेंट करूँ आउ आप सांग सहित सेयर करूँ आ जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाँ। तो ठीक अच्छे आज भिडियो एड रखा नेक्स्ट देखा आगामी एमती इंटरेस्टिंग एमती सुंदर भिडियो तो आज रही जय जगन्नाथ।